आपके हिसाब से नर्क कहाँ पे? आप कहोगे यहाँ वहाँ। रोंगटे खड़े करने वाली कहानी बताऊंगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए, दुनिया का सबसे बड़ा गड्ढा रशिया में खोदा गया है, जिसकी गहराई कुल 12 किलोमीटर है, जिसे खोदने को करीब 19 साल लगे थे। जब ये खड्डे खोदने का काम पूरा हुआ तो साइंटिस्ट ने सोचा कि अंदर माइक डाल के देखते कि अंदर कैसी आवाज़ आती होगी। सबका ये मानना था कि शायद वैक्यूम है, वहाँ पर कुछ आवाज़ नहीं होगी या फिर सन्नाटा ही होगा। तो जब साइंटिस्ट ने 12 किलोमीटर अंदर नीचे माइक डाला तो उन्हें रोंगटे खड़े कर देने वाली आवाज़ सुनाई दी। ये ऑडियो आप भी सुनिए और फिर आपके रिएक्शंस कमेंट में बता दीजिए।